इस टाइप का आता है ये, और फिर जाने वाली नहीं है। ऐसे कितने ही झटके आ जाएंगे फिर भी नहीं चल ये जोमेटो वगैरह में, तो उसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो किस तरह से इंस्टॉल होता है वो भी देखते हैं और क्या है। हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज मिलते हैं हम एक नए टॉपिक के साथ, एक नई वीडियो में। आज बात करेंगे हम ऐसी चीज़ के बारे में जो चीज़ आप सबको मतलब बहुत ज़रूरी होती है, काफ़ी ज़्यादा, जो बाइक राइडिंग वगैरह करते हैं उन लोगों के लिए। तो उस चीज़ के बारे में बात करते हैं। वो चीज़ है एक मोबाइल माउंट। इसकी अभी ओपनिंग करेंगे, देखेंगे क्या चीज़ है और कैसी है और ये यूज़फुल है या नहीं। देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, देखते हैं ओपन करके इसको। तो इसमें इस टाइप का आता है ये, और इसको ओपन करने पे इस तरह का माउंट है। ये पूरा बॉडी फ्रेम के साथ है, पूरा काफ़ी कवर करता है इसको, पूरा बॉडी फ्रेम के साथ है, काफ़ी सही तरीके से है। देखते हैं इसको एक बार लगा के पूरा चेक करते हैं। ऐसा लगता है। और ये जो अपना हैंडल बार है उसमें आता है, और इससे ये साइड इस तरफ से नहीं लगता है, तो इसको इसमें डालना पड़ता है। इसको ऐसे करके इसको यहाँ से पैक किया जाता है, कुछ इस तरीके से है। यूज़फुल ही है काफ़ी, मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई इस टाइप का माउंट सही से यूज आ सकता है आराम से। यहाँ से लग जाएगा आपके हैंडल बार में। एक बार पोज करना एक बार, तो मतलब इसमें आसानी से आप कोई फ़ोन डाल सकते हो। जैसे कि मैंने ये फ़ोन इसको ऐसे रखा है, हाथ में रखा है इस फ़ोन को, और ये बाहर पे लगा हुआ है। इसको मैं ऐसे दबाऊंगा, आराम से आ जाएगा। मतलब कहीं जाने वाला नहीं है ये फ़ोन, कहीं नहीं जाने वाला। ग्रिप भी काफ़ी अच्छी है, आपके सामने है। गाइस, अगर यूज़फुल है ये चीज़ तो आप एक वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करते नहीं हैं आप, है सब्सक्राइब करें चैनल को। तो गाइस, ये है चीज़, काफ़ी अच्छी है, कहीं जाने वाली नहीं है। ऐसे इसको बाहर निकालने का सिंपल से तरीका है, इधर से दो बाहर है, तो ऐसे दबा के इसको आउट इंस्टॉल अनइंस्टॉल कर सकते हैं। इसमें आ जाएगा, बाहर निकल जाएगा। तो एक बार ट्राई करते हैं इसको बाइक पे इंस्टॉल करके देखने की, पहुँच कर। One eternity later. यहाँ पे स्क्रू दे रखा है, तो इसमें से बाहर निकालेंगे। ठीक है, ये बाहर निकालने के बाद इसको ऐसे करके इस टाइप से आएगा, और इसको ये जो इसका स्क्रूज जो है वो इसमें डालेंगे। यार एक चीज़ तो डाली नहीं मैंने। तो गाइस, इसको इसमें से रबड़ होता है वो लगाना पड़ता है ऐसे, ये रबड़ ऐसे फिट हो जाएगा। देन उसके बाद हम इसको इजीली इंस्टॉल कर लेंगे। इस
टाइप से इंस्टॉल हो जाएगा। इसको करते हैं थोड़ा सा ताकि ये इंस्टॉलेशन हो जाए इसका। ये फाइनल इंस्टॉल हो चुका है। अब इसको आप यहाँ से कहीं से भी कोई भी एंगल ले सकते हैं। बाकी इंस्टॉल हो चुका है बढ़िया आराम से, कहीं पे भी नहीं जाने वाला है। थोड़ा ऊपर नीचे भी यहाँ पे करके आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं इसको। और यहाँ पे आपका फ़ोन भी आ जाएगा बढ़िया आराम से। बाकी चीज़ आप देखिए, लुक देखिए इसका किस टाइप से इसका लुक आ रहा है। गाड़ी के ऊपर भी बहुत अच्छा लगता है, मतलब काफ़ी काम की चीज़ है, आपको लग रही है तो आप इसको परचेज कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। ऑनलाइन भी मिलेगा, ऑफलाइन भी मिलता है। बाकी इसके अलावा अब एक साइकिल है हमारे पास, उस पर भी इंस्टॉल करके देखते हैं कि होता है कि नहीं होता है। उस पर कैसा है, अगर आप साइकिल वगैरह के लिए ले रहे हैं तो उस पर भी कैसा लगता है वो भी देखते हैं। अभी इसको पोज कर दिया। तो गाइज़ अपने पास एक साइकिल है, उस पर भी इंस्टॉल करके देखते हैं उस पर इंस्टॉल होता है कि नहीं होता है, उस पर क्या इसका रेस्पॉन्स कैसा आता है देखते हैं। सो गाइस देख सकते हैं कि साइकिल पे भी सही तरीके से फिट हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही इसमें। साइकिल में भी बहुत अच्छी लग रहा है। और इसका लुक भी देख सकते हैं आप, इनको देखो, ये इसका लुक भी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। तो गाइस काफ़ी अच्छा माउंटिंग हो चुकी है इसकी, काफ़ी अच्छी ग्रिप भी है। और ग्रिप तो मैंने आपको वीडियो में भी दिखाई थी। एक बार इस पर फ़ोन इंस्टॉल करके देखते हैं कि क्या लुक आता है, कैसा दिखता है। ये इसको ओपन करेंगे। सो गाइस अब फ़ोन इंस्टॉल करके देखते हैं कि फ़ोन किस तरह से इसमें फिट आता है और क्या लगता है। अब ये कहीं नहीं जाने वाला है, कोहली कितने ही झटके आ जाएंगे फिर भी नहीं जाता ये। काफ़ी अच्छी ग्रिपिंग है इसकी और पूरा लॉक हो जाता है फ़ोन अपने चारों तरफ से। काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रिपिंग है इसकी। और माउंट के देखो, जैसे माउंट लगा हुआ है, जैसे झटके आएंगे ना तो इसको माउंट में कोई फ़र्क नहीं आएगा, नहीं हिलेगा डुलेगा। काफ़ी अच्छी ग्रिपिंग से है। और इसके पीछे ये वाली चीज़ जो लगी हुई है ये कभी ख़राब होने जैसी नहीं है। ये वाली जो ग्रिपिंग है ये ख़राब होने जैसी नहीं है, काफ़ी टाइट करके रखती है इस माउंट को। तो मिलते हैं फिर। एक चीज़ एक और है कि हम एक चीज़ और पे इंस्टॉल करके देखते हैं। जो हमारे पास स्प्लेंडर है, स्प्लेंडर पे भी इसका लगा के देखते हैं उसमें कैसा लुक आता है। तो स्प्लेंडर पे भी लगा के देखते हैं, चलते हैं वहाँ पे उसको। सो गाइस इस गाड़ी पे भी इंस्टॉल करके देखते हैं इसमें क्या इसमें किस तरह से इंस्टॉल होता है। जैसे ज़्यादातर लोग अपनी जो इसमें टैक्सी वगैरह में, ओला उबेर वगैरह में यूज़ करते हैं, तो उनके लिए भी ये चीज़ ज़रूरी होती है। या फिर अपने जोमेटो वगैरह में, तो उसमें भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो किस तरह से इंस्टॉल होता है वो भी देखते हैं और क्या है। सो गाइज देख सकते हैं कि इस पर भी काफ़ी अच्छी तरह से इंस्टॉल हो चुका है ये। और इसमें भी काफ़ी यूज़फुल है। आप फ़ोन देना, फ़ोन लगा के भी देख सकते हैं कि मतलब काफ़ी क्लोजली है काफ़ी। और यूज़ भी आ सकता है, आप बैठ के आराम से कुछ भी
अपनी लोकेशन वगैरह, कहीं रूट पे जाते हैं, ट्रैवल करते हैं, कहीं लंबा ट्रैवल है आपका, या फिर जोमेटो वगैरह वाले भी हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी ग्रिपिंग है इसकी। और दूसरे माउंट जो यहाँ पे क्रैक कर देते हैं इस तरह से, वो क्रैक वाला भी चीज़ नहीं है। आपकी स्क्रीन पे जो मोबाइल की स्क्रीन है उस पर नहीं आएगा, माउंट बिल्कुल नहीं आएगा, ये आपके बॉडी के ऊपर ही टच रहेगा। तो ठीक है, कैसी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसको सब्सक्राइब करें चैनल को, और बेल आइकन पे ऑल पे करके वीडियो को जो भी हम नई नई वीडियो लाएंगे आपके लिए आएगी। और क्लिक करने के बाद जो नोटिफिकेशन होगा वो भी आएगा। अच्छी अच्छी वीडियो लाने वाले हैं हम, कोई अच्छी अच्छी रोड ट्रिप के बारे में, कुछ ऐसे मोबाइल बाइक की एसेसरी के बारे में, या कुछ बाइक के बारे में नॉलेज वगैरह बताएंगे आपको। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को, ठीक है। बाकी मिलते हैं किसी नई टॉपिक में, किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।